हरे आम के पेड़ पर चिड़ियों का एक छोटा सा गांव बसा हुआ था। उसका नाम था रामपुर। और उस पेड़ पर एक हरे भरे आम के पेड़ पर चिड़ियों का एक छोटा सा गांव बसा हुआ था। नाम था चिड़िया का चिरकुनी और टोला। यहाँ तरह तरह की चिड़िया रहती थी। हर कोई अपनी अपनी दुनिया में मस्त। लेकिन सबसे मशहूर थी फुल्कू चिड़िया। फुल्कू की उड़ान जितनी लंबी थी उसकी जुबान उससे भी लंबी थी। पूरा टोला उसकी तेज बातों और मज़ेदार किस्सों से गूंजता रहता था। फुल्कू के दो बच्चे थे, एक बेटा और एक बेटी। बेटा राजू बड़ा हो चुका था और अभी अभी उसकी शादी हुई थी चमेली चिड़िया से। चमेली जो दूसरी टहनी वाले गांव की थी, बहुत ही सीधी साधी नरम दिल की चिड़िया थी। उड़ना तो जानती थी लेकिन फुल्कू जैसी बातों में नहीं पड़ती थी। उसे बस अपने काम से मतलब। राजू की बहन गोलू यानी फुल्कू की बेटी एकदम उल्टी थी। चमेली से जिद्दी, चंचल और जबान की तेज। माँ बेटी की जोड़ी मतलब टहनी पर बम। शादी के बाद जब चमेली पहली बार फुल्कू के घर आई, सबने उसका स्वागत किया। फुल्कू ने तो कहा भी, अरे वाह, कैसी नाजुक पंखों वाली बहू लाई है। मेरा राजू जैसे फुलवारी में गिरी ओस की बूंद। लेकिन गोलू ने आंख मटकाई, हाँ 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 हाँ, और बारिश में भीग के बैठ जाएगी तो सर्दी लग जाएगी क्या। चमेली मुस्कुरा दी। वह समझ गई थी कि इस घर में चुपचाप रहना आसान नहीं। सुबह उठकर जब उसने फुल्कू के लिए दाना लाकर रखा तो फुल्कू बोली, बहू पंखों से काम तो ठीक किया है, पर देख ध्यान से, ये बाजरे के दाने हैं। मैं तो ज्वार खाती हूँ, अगली बार समझदारी से चुनना। गोलू हंसते हुए बोली, माँ बहू है ना, पहले प्यार से ही सिखाओ वरना उड़ जाएगी कहीं और। चमेली कुछ नहीं बोली। उसने चुपचाप दाने हटाए और ज्वार के दाने ला दिए। उसकी बात फुल्कू को चुभ गई। कुछ बोलती क्यों नहीं ये बहू, जवाब तो देना चाहिए। अब कोई चुगली करेगा तो मेरा क्या होगा। एक दिन गोलू ने देखा कि चमेली अपने घोंसले में अकेली कुछ बुन रही है। पास जाकर झांका तो देखा एक नई झूला बना रही थी। गोलू ने ताना मारा, ओहो, अभी से अपने लिए आराम की झूला। माँ तो हर रोज उड़ती है और बहू बैठ के झूला झूल रही है। चमेली ने शांत स्वर में कहा, मैं सब काम कर चुकी हूँ गोलू दीदी, और ये झूला तो मैंने माँ जी के लिए बनाया है। गोलू को जैसे किसी के ने थप्पड़ मार दिया हो बिना हाथ के। फुल्कू आई और बोली,